अल्लाह से हमेशा दुआ करो कि अल्लाह हमेशा मुझे देने वाला बनाना, कभी मांगने वाला ना बनाना। हमारे असलाफ मांगने को अपने लिए अंगारा समझते थे, भले भूखे रह जाएं मगर हाथ ना फैलाएं। तो अल्लाह करे कि ये खुददारी हमें भी नसीब हो जाए। आज बहुत सारे लोग जो हैं इस खुददारी की चादर को उतार कर लोगों के सामने हाथ फैलाने चले जाते हैं। एक बात मेरी याद रखिएगा, जो हाथ मांगने वाला बनता है ना, हमने देखा फिर वो मांगने वाला ही रह जाता है। मांगने वाला हाथ मत बढ़ाना, मांगना है ना मांगो अल्लाह से, मांगो अल्लाह के नबी की बारगाह में अर्ज करो कि या अल्लाह अपने